नमस्ते, मैं अनिल और चीज में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हमारे पास आई है BMW 520D। आइए देखते हैं उसमें हम क्या काम करने जाने वाले हैं। इस BMW के हम डोर हैंडल्स रिस्टोर करने जा रहे हैं। अगर आपको आपकी गाड़ी का कुछ भी काम करवाना हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच। BMW 520D रेडी हो गई है। आपको लगेगा ही नहीं गाड़ी के डोर इनर हैंडल्स पर कुछ काम हुआ है। अगर आपको भी कुछ काम करवाना हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच।